बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ साथियों, सिंध में ज़िला दादू में पहुंचने के बाद हमने अपना पहला कैंप करमपुर, एक गांव है जो सेवन शरीफ के पास ही है, वहाँ पे लगाया। हुआ ये कि रात को ट्रक को रवाना करने के बाद हम भी रात को निकल पड़े और हमारे ज़हन में ये था कि हम मुसलसल ट्रैवल करके तो हम पहुंच जाएंगे। लेकिन हुआ ये कि रात को इतनी ज़्यादा स्मॉग हो गई कि एहतियातन फिर हमें मुल्तान में रुकना पड़ गया। वहाँ पे हम एक होटल में रात रुके रहे और सुबह को तकरीबन 9 बजे तक मोटरवे वालों ने मोटरवे बंद रखी। तो उसके बाद फिर हम वहाँ से निकले और शाम तक तकरीबन 1000 किलोमीटर का सफ़र तय करके तो हम सेवन शरीफ पहुँचे। और रास्ते में सखर तक तो मोटरवे है, बड़ा अच्छा रास्ता था। लेकिन उसके बाद फिर आगे यूँ आगे बढ़ते गए तो रास्ते में सड़कें सैलाब की वजह से मुतासर थीं और काफ़ी हमें मसला रहा और बड़ा आहिस्ता आहिस्ता हमें जाना पड़ा। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह हम शाम तक वहाँ पे पहुँच गए। 23 की रात को हमने वहाँ रेस्ट किया और 24 को हमने फिर अपना पहला कैंप लगाया और इसमें हम वहाँ से करमपुर की तरफ रवाना हुए। तो गाड़ियों में गए, साथ हमने लोडो रिक्शे ले लिए जिसमें हमने सामान जो वहाँ पे अद्वियात और दीगर सामान ले जाना था वो लोड कर लिया और हम वहाँ पहुँचे। ये गांव इतना दूर नहीं है सेवन शरीफ से, लेकिन सेवन भी बड़ी कोशिशों से बचा, अदरवाइज़ सेवन में भी पानी चला जाना था। लेकिन इर्द गिर्द के जो गांव थे जिनमें ये भी शामिल है, उनके इर्द गिर्द सारा सैलाब आ गया और ये गांव जो है वो थोड़ा सा ऊंचा था, इस वजह से ये ज़्यादा मुतासर नहीं हुआ। लेकिन ये है कि सड़कें वगैरह टूट गईं और यहाँ पे आमदोरफ्त खुराक की और दीगर अशिया की सारी वो रुक गई। कश्तियों से सारा कुछ हो रहा था, तो इधर जाने वाली सड़क भी जो है वो भी डैमेज हो गई। तो बहरहाल अब हम वहाँ पहुँचे तो फिर हमने वहाँ पे अपना कैंप शुरू किया। वहाँ पे एक डेरा था जिसमें मुख्तलिफ वहाँ पे इस तरह के काम जो है वो वहाँ पे होते हैं। तो उसमें हमने फिर ये कैंप लगाया और इर्द गिर्द के गांव भी जो थे वहाँ पे भी ऐलान हो चुके थे। तो वो फिर हमने सारा दिन तकरीबन वहाँ पे ही हम रहे और जितने भी मरीज़ हमारे पास आए, तकरीबन 550 मरीज़ हमारे पास आए और हमने उनको अद्वियात दी और हस्ब तवक्को वहाँ पे मलेरिया, दस्त, असहाल, मैदे की बीमारियाँ, नज़ला, खांसी, बुखार वगैरह ये इस किस्म की और आँखों की और कानों की बीमारियाँ, इस तरह की चीज़ें ही थीं। तो क्योंकि हम उनके लिए काफ़ी अद्वियात ले गए हुए थे तो चुनांचे ये सारी अद्वियात फिर हमने वहाँ पे तकसीम की और अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ा अच्छा कामयाब कैंप करने के बाद रात को फिर हम वापस जो सेवन शरीफ में हम ठहरे हुए थे वहाँ पे हम चले गए।